जी बिल्कुल जी, शहर और गिरदोनवा में जो बारिश का सिलसिला है वो आज भी जारी है। इंतहाई खूबसूरत मनाज़र हैं, गहरे बादल हैं, काली घटाएँ हैं, ठंडी ठंडी हवाएं चल रही हैं। ठंडी हवाओं के झोंके जब जिस्म को छूते हैं तो शदीद सर्दी का एहसास होता है। सर्दी के बायस शहरियों ने जो है गर्म कपड़े और चादरें भी ओढ़ रखी हैं। इस वक्त शहर के इंतहाई खूबसूरत मनाज़र हैं। मैं इस वक्त नारवल कचहरी रोड पर मौजूद हूँ। बारिश के बायस जो है वह सर्दी की शिद्दत में भी इजाफा हो चुका है। पिछले 4 रोज़ से यही बारिश का जो सिलसिला है वो वक्फे के साथ जारी है। कभी गरज चमक के साथ तेज़ बारिश का सिलसिला शुरू हो जाता है और कभी बूंदाबांदी शुरू हो जाती है। मौसम इंतहाई खुशगवार जो है वो हो चुका है। अगर महकमा मौसमियात की बात की जाए तो आज का दिन जो है यूँ ही बारिश का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। जो अगर दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज का जो शहर का दर्जा हरारत है वो 13 सेंटीग्रेड जो है वो रिकॉर्ड किया गया है। बारिश के बायस जो है वो जो करबला मोड़ है और जो MB स्कूल है वहाँ पे पानी भी जमा हो चुका है, जिसकी वजह से शहरियों को भी मुश्किलात का सामना है। बराने रहमत से जो किसान है वो खासा थोड़ा परेशान है। उसकी वजह यह है कि जो गंदम की फसल है उसमें पानी जमा हो गया है, जिसकी वजह से किसान को परेशानी जो है वो लायक है। बात की जाए मौसम की तो मौसम इंतहाई जो है खुशगवार और हसीन हो चुका है। जी।